अस्सलाम वालेकुम। जो लोग नज़ला ज़ुकाम खांसी और इस तरह के बहुत सारे प्रॉब्लम से परेशान हैं और बहुत सारे इलाज करवा चुके हैं और उनको कोई फ़ायदा हासिल नहीं हुआ है, ये वीडियो उन लोगों के लिए ही है। वीडियो का एंड तक लाजमी देखिएगा। आगाज़ करते हैं है भाई दाना। भाई दाना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारे नज़ला ज़ुकाम खांसी में। जो इन्फ्लेमेशन होती है आपके मैदे में, मरोड़ पेचिस वगैरह, इन सब चीज़ों के लिए, आईबिस के प्रॉब्लम के लिए, जिनके पेशाब में जलन रहती है उनके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। भाई दाना जो है वो एक फल है, जन्नत का फल जिसका कहा जाता है। क्वींस भी बोलते हैं इसको, इंग्लिश में क्वींस बोलते हैं। ये फल जो है वो पहाड़ी इलाकों में ज़्यादातर होता है। आम दुकानों पे आपको ये नहीं मिलेगा। इसका मुरब्बा और इसका जो ये सीड्स हैं, जैसे भाई दाना जिसको बोलते हैं, वो आपको बासानी किसी भी पंसारे से मिल जाएंगे। इसका फ्रूट आपको जो है वो बहुत ही मतलब नायाब कह सकते हैं इसको। किसी बड़े बड़े स्टोर से, शायद जहाँ पे फ्रूट्स की पूरी रेंज होती है, शायद आपको वहाँ से मिल जाए। लेकिन इसका जो सीड्स हैं और मुरब्बे हैं, ये आपको बासानी किसी भी पंसारे से मिल जाएंगे। इसके फ़वाइद बहुत ज़्यादा हैं और ये हमारी पूरी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। भाई दाना तासीर में ठंडा होता है, इसी वजह से जो है वो ये जैसे गर्मी के नज़ला ज़ुकाम बुखार में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, पेचिस में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, आईबीएस प्रॉब्लम में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। इसका इस्तेमाल आपने कैसे करना है? इसके हाफ़ टेबल स्पून ऑफ जो है वो आपने भाई दाना लेना है और उसको 2 कप पानी में अच्छी तरीके से जोश दे लें, जैसे कहवे की तरह पका लें। तो जब वो हाफ़ रह जाए तो उसको आप छान के पी लें। ये जो भी आपके गर्मी की वजह से नज़ला ज़ुकाम या खांसी वगैरह हो रहा है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है और इसके कंटिन्यू पीने से आपको बहुत सारे फ़वाइद हासिल। वीडियो अच्छी लगे तो दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, जज़ाकल्लाह।